بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان صدق الله العظيم صدق الله العظيم محترم سامعين الكرام معزز بزرگ حضرات اور نوجوان ساتھیوں یہ اللہ تبارک و تعالی کا نہایت ہی فضل اور کرم ہے اور اس کے پیارے حبیب رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی لطف و عنایت ہے کہ آج رمضان المبارک شریف کے اس مقدس اور مبارک دن میں اللہ رب العزت کے اس مقدس گھر میں ہم سب کو جمع ہونے کی سعادت اور توفیق نصیب ہوئی ہے۔ اس پر ہم اللہ تبارک و تعالی کا نہایت ہی فضل اور کرم جو پروردگار عالم نے آج دوسرے دہے کے اختتام پر ہم پر فرمایا ہے، اس اجتماع کی برکت سے اللہ کی ذات سے امید کرتے ہیں۔ آج دوسرے دہے کا اختتام ہے اور ہم مبارک اور مقدس اجتماع میں جمع ہیں، اللہ کی ذات سے امید ہے کہ ہمارے اس اجتماع کے اختتام سے قبل اللہ اپنے حبیب پاک علیہ الصلوۃ والسلام کے صدقے و طفیل سے ہم سب کی مغفرت فرما دے گا۔ کرام، آج ہم قرآن اور صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے کچھ دیر گفتگو کرنے کی سعادت حاصل کرتے ہیں، کیونکہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، رمضان وہ ہے جس میں اللہ رب العزت نے قرآن کو نازل فرمایا۔ حالانکہ معزز سامعین اکرام، قرآن تو رسول اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں 23 سال کے عرصے میں بھیجا گیا، لیکن قرآن کا جو انداز کلام ہے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، کہ ہم نے رمضان میں قرآن کو نازل کیا۔ مفسرین عظام سے پوچھا گیا کہ بھئی قرآن تو 23 سال میں نازل ہوا اور اللہ کہہ رہا ہے کہ ہم نے اسے رمضان میں نازل کیا، بات کیا ہے؟ تو فرمایا گیا کہ اللہ رب العزت نے اس کلام کو لوح محفوظ پر پہلے نازل فرمایا، اور جب لوح محفوظ پر نازل کیا گیا تو وہ رمضان المبارک شریف کا مہینہ تھا، اور پھر لوح محفوظ سے اللہ تبارک و تعالی بندوں کو جیسی جیسی ضرورت پڑتی جاتی ویسا ویسا کلام آیتوں کی شکل میں، رکوعات کی شکل میں، سوروں کی شکل میں اللہ تعالی دنیا میں بھیجتا چلا جاتا، اور آقا علیہ الصلوۃ والسلام کو یہ مقدس کلام 23 سال کے عرصے میں اللہ رب العزت نے عطا فرمایا۔ ڈالیں اس سے پہلے سب سے گزارش بھی ہے، اب ایک آخری دہا بچ گیا ہے، اب بعض حضرات ایسے ہیں ماشاءاللہ قرآن شریف کی تلاوت روزانہ کر رہے ہیں رمضان شریف میں، بڑی سعادت مندی کی بات ہے، کرنا چاہیے، لیکن پھر بھی بعض حضرات کاروبار، تجارت، ملازمت یا دیگر مصروفیات کی وجہ سے قرآن شریف کی تلاوت سے محروم ہے، تو ان بھائیوں سے خواہش کی جاتی ہے کہ ابھی ہمارے پاس 10 دن باقی ہیں، اس میں تلاوت کر کے کم سے کم ایک قرآن کی تلاوت تو ضرور کر لیا کریں۔ عام دنوں میں قرآن کی تلاوت کرنے کا ثواب الگ ہے، اور ماہ رمضان میں قرآن کی تلاوت کرنے کا ثواب الگ ہے،
माह रमजान में जब कुरान की तिलावत होती है तो उसके बहुत सारे फवायद हैं, बहुत सारे इनामात हैं, बहुत सारी नवादिशात का ऐलान है। तो लिहाजा रमजान में कुरान की तिलावत की कोशिश करें। अल्लाह रब्बुल इज्जत को राजी करने के लिए रमजान में सबसे बेहतरीन अमल है कुरान की तिलावत करना, क्योंकि नमाज तो हर दिनों में है लेकिन कुरान की तिलावत, क्योंकि रमजान और कुरान का रिलेशन है, तो इसलिए रमजान में सबसे बेहतरीन अमल कुरान की तिलावत करना। इसीलिए नमाज तरावी में अल्लाह रब्बुल इज्जत के हबीब अलैहिस्सलाम ने कुरान की तिलावत को सुन्नत करार दिया। तो गोया के मौजूद शामिन इकराम कुरान की तिलावत का जज्बा दिल में पैदा करें और रमजान के महीने में इख्तिताम से कबल एक कुरान तो कम से कम अब 10 दिन में तिलावत करने की सआदत हासिल करें। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने अपने प्यारे हबीब रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम पर कुरान शरीफ को नाजिल किया। कुरान तमाम आसमानी किताबों में सबसे बड़ी अजमत और फजीलत वाली किताब है। क्योंकि आज हमारा उनवान कुरान और साहिब कुरान है, इसलिए मैं इस मौजू पर आपसे कुछ देर गुफ्तगू की सआदत हासिल कर रहा हूं। तो मुअज़्ज़ज़ शामीन इकराम, तमाम किताबों में यह किताब सबसे बड़ी किताब है, तमाम सहीफों में यह सबसे बड़ा सहीफा है, तमाम अल्लाह के कलाम में इस कलाम को सबसे ज्यादा फजीलत है। आप जरा गौर कीजिए, तौरात से भी ज्यादा फजीलत वाली किताब कुरान, इंजील से भी ज्यादा फजीलत वाली किताब कुरान, जबूर से भी ज्यादा फजीलत वाली किताब कुरान, सहीफ़े आदम सहीफ़े सुलेमान से भी ज्यादा फजीलत वाला सहीफा कुरान है। लेकिन मुअज़्ज़ज़ शामिन इकराम, हालांकि हर कलाम अल्लाह ही का कलाम है, तौरात भी अल्लाह का कलाम है, जबूर भी अल्लाह का कलाम है, इंजील भी अल्लाह का कलाम है, फिर आप जरा गौर कीजिए, कलाम के एतबार से हर कलाम अल्लाह का है तो फिर हर कलाम का दर्जा बराबर बराबर होना चाहिए था। मस्जिद मस्जिद है, कोई दूसरे मोहल्ले वाले ये फजीलत नहीं ले जा सकते कि हमारे मोहल्ले की मस्जिद की फजीलत ज्यादा है, वो मोहल्ले वाले ये नहीं कह सकते कि हमारे मोहल्ले की मस्जिद की फजीलत ज्यादा है, वो मोहल्ले वाला ये नहीं कह सकता कि हमारे मोहल्ले की मस्जिद की फजीलत ज्यादा है। मस्जिद मस्जिद है, हर मस्जिद का अदब, हर मस्जिद का एहतराम, हर मस्जिद की तआज़ीम एक जैसी है। तो फिर कुरान भी अल्लाह का कलाम, तौरात भी अल्लाह का कलाम, जबूर भी अल्लाह का कलाम है, तो फिर सबका मरतबा बराबर होना चाहिए था। लेकिन अल्लाह ताला खुद इरशाद फरमाता है कि तमाम किताबों तौरात ज़बूर अंजील पर हमने कुरान मजीद को फजीलत दी है। तो फिर जरा गौर कीजिए प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, क्या बात है। हालांकि कलाम खुदा का है, चलिए ऐसा नहीं है कि तौरात कुरान शरीफ को जिब्रील अलैहिस्सलाम ला रहे, तौरात ज़बूर इंजील को मीकाईल अलैहिस्सलाम के जरिए भेजा गया, ऐसा भी नहीं है। भेजने वाला खुदा और लाने वाले चारों किताबें, तब तमाम सहीफों के लाने वाले भी हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ही है। और फिर जिस पर भेजा गया, ऐसा नहीं है कि वो लोग आम इंसान थे या सिर्फ नबी थे, ऐसा नहीं है। जिन पर भी भेजा गया, मूसा अलैहि सलाम भी नबी और रसूल है, दाऊद अलैहि सलाम भी नबी और रसूल है, ईसा अलैहि सलाम भी नबी और रसूल है, जिन पर भेजा गया वो भी बड़े फजीलत वाले लोग हैं, अजमत वाले लोग हैं, मरतबे वाले लोग हैं। लेकिन जरा गौर कीजिए फिर क्या बात है, कुरान मजीद को फजीलत क्यों है। तो कुर्बान जाइए प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, जब पूछा गया कि ए इलाहल आलमीन, जरा बतला तो दे कि कुरान तेरा कलाम है, मौला तेरे कलाम पर तेरे कलाम को फजीलत कैसी, तेरे एक कलाम पर दूसरे कलाम को फजीलत कैसे हो सकती है। मौला तेरा कलाम तो बेमिसाल कलाम है, तेरा कलाम तो बगैर रुतबे वाला कलाम है, हर एक का रुतबा कोई घटा नहीं सकता, किसी का रुतबा कोई कम नहीं कर सकता, हर एक का रुतबा मसावियाना होना चाहिए था, लेकिन ए इलाहल आलमीन तू ही कह रहा है कि कुरान को फजीलत है, जबकि लाने वाले जिब्रील है, जिन पर भेजा जा रहा वो सारे अंबिया व रसूल है। तो रब्बे करीम की बारगाह से जवाब आता है, ऐ बंदो सुनो, बेशक तौरात मेरा ही कलाम है, ज़बूर और इंजील मेरा ही कलाम है, लेकिन कुरान को फजीलत इसलिए है, वो और किताबें किसी और पर नाजिल हो रही है, ये किताब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पर नाजिल हो रही है, इसलिए इस कलाम को सब कलाम पर फजीलत दी जा रही है। यह कुरान फजीलत वाला इसलिए हो गया क्योंकि इसकी निस्बत साहिबे कुरान से हो गई है। ये साहिबे कुरान रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल हो रहा है, इसलिए इसकी अजमतों में भी इजाफा हो गया। नबी पाक अलैहि सलातु वसलाम से जिन जिन चीजों को निस्बत होती गई, वो चीज जमाने में मुमताज और बेमिसलो मिसाल हो गई। इसलिए प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों,
क़िबले दो हैं, बैतुल मुक़द्दस भी क़िबला था, काबतुल्लाह क़िबला है। लेकिन आप गौर करके देखिए, आज दुनिया का सारा मुसलमान, किसी भी मजहब का होगा, किसी भी मसलक का होगा, किसी भी जमात का होगा, किसी भी गांव का होगा, किसी भी मुल्क का होगा, किसी भी रियासत का होगा, उससे पूछें भाई रुख किधर करता है नमाज में, बोले काबतुल्लाह की तरफ करता हूं, बोले बैतुल मुकद्दस भी क़िबला है, क़िबला अव्वल तो बैतुल मुकद्दस है। हमारे नबी अलैहिस्सलाम पहले बैतुल मुकद्दस को रुख करके नमाज पढ़ते थे, बाद में आका अलैहिस्सलाम ने काबतुल्लाह को रुख किया। क़िबला अव्वल तो बैतुल मुकद्दस है, लेकिन आज दुनिया का सारा मुसलमान बैतुल मुकद्दस को नहीं, काबे मुअज्जमा को रुख करके नमाज पढ़ता है। हमने मुसलमान से पूछा तो मुसलमान ने जवाब दिया, क्योंकि उस क़िबले को मुस्तफा ने पीट कर दिया, इसको चेहरा कर लिया, इसलिए सब इसी को चेहरा करके नमाज पढ़ रहे हैं। नबी जिधर होते हैं कायनात उधर हो जाती है, अल्लाह ने दस्तूर ही ऐसा बनाया है। हालांकि क़िबले से एतराज किसी को नहीं है, क़िबले अव्वल बैतुल मुक़द्दस है, खुदा की कसम हर जमात मानती है, लेकिन रुख सुब काबे को कर रहे हैं, क्योंकि क़िबले के क़िबले ने इसको अपना क़िबला बना लिया है। तो प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, जरा गौर करें, नबी ने जिधर चेहरा कर लिया बस वह मुमताज हो गया। क़िबले तो दो हैं, बैतुल मुकद्दस भी अल्लाह का घर है, काबा भी अल्लाह का घर है, लेकिन तवाफ काबतुल्लाह का हो रहा है, क्योंकि मुस्तफा ने इसे अपना क़िबला बना लिया है। अल्लाह ने अपने नबी को वो मुकाम और मर्तबा अता फरमाया, आपसे जिसको निस्बत हो जाए वो मुमताज है। एक साहब ने मुझसे पूछा, मौलाना आप लोग गौसे आजम का तज़किरा बड़ा ज्यादा करते हो और अपने आप को गौस का दीवाना, गौस का दीवाना, गौस का दीवाना कहते हो, आपकी नजर में सहाबी का मुकाम बड़ा है या गौसे आजम का मुकाम बड़ा है? तो हमने कहा, 1000 गौसे आजम एक तरफ और 1 सहाबी का 1 सजदा एक तरफ। अल्लाह ने सहाबी को गौसियत, खुतबियत और सारे इंसानों पर फजीलत अता फरमाई है। बोले मौलाना, अगरचे के वो सहाबी बहुत ही कम दर्जे के हो, यानी कि ज्यादा दिन उन्हें रसूलुल्लाह की सोहबत नसीब ना हुई हो, वो रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खुर्बत खास में ज्यादा दिन ना रहे हो, क्या तब भी उनका मुकाम और मर्तबा बुलंद है? तो मैंने कहा, बेशक हम गौसे आजम का नारा तो जरूर लगाते हैं, लेकिन जब सहाबी की बात आती है तो हमारी नजर में, हमारे मसलक में, अहले सुन्नत में सहाबी का मुकाम ही बुलंद है। जरा गौर कीजिए प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, हजरत गौसे आजम रजी अल्लाह तआला अन्हु वो जात है जो पैदा होने से पहले करामतों का जुहूर हो रहा है, जिनकी पैदाइश के साथ ही रोजों की वाजिबियत इन पर लाजिम हो रही है, इबादत और तखवे में गौसे आजम का कोई सानी नहीं है। 94 साल तक गौसे आजम ने सजदे पे सजदा, रुकू पे रुकू, तखवे पे तखवा, अल्लाह की इबादत पर इबादत की, लेकिन फिर भी उसके बावजूद कोई ऐसे सहाबी हो जिन्हें सिर्फ 2 दिन रसूलुल्लाह की सोहबत में बैठने का मौका मिला हो, अगरचे कि उनकी नमाजें भी कम है, उनकी इबादत भी कम है, उनका तखवा भी कम है, उनकी परहेजगारी भी कम है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस सहाबी का मुकाम 1000 नहीं बल्कि 1,00,000 गौसों से भी बड़ा है, गौसियत और खुतबियत से बड़ा है। पूछा गया, ए अल्लाह, ये गौसे आजम है, ये इबादत पर इबादत करते हैं और ये तेरे नबी का सहाबी है, चंद मुस्तफा जाने रहमत की सोहबत में बैठा है, इनका मुकाम क्यों बुलंद है? तो रब्बे करीम की बारगाह से जवाब आता है, बेशक गौस के पास इबादत ज्यादा होगी, लेकिन दीदारे मुस्तफा तो सहाबी के पास रखा हुआ है, सोहबते मुस्तफा तो सहाबी को नसीब हुई है, शहरे मुस्तफा और सोहबते मुस्तफा सहाबी को नसीब हुई है। चंद लम्हों की ही क्यों ना हो, निस्बते मुस्तफा की वजह से वो सहाबी सारी गौसियत और खुतबियत पर फजीलत ले जा चुके हैं। प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, इसीलिए अल्लाह ने कुरान को बुलंदो बाला मर्तबा तौरात और जबूर इंजील पर अता फरमाया, क्योंकि उसकी निस्बत मुस्तफा से हो गई है, निस्बत नबी पाक से हो गई, तो कुरान कलाम अजमत वाला हो गया। और यही नहीं बल्कि कायनात में जितनी भी अशियाएं हैं, क्योंकि अब ये निस्बत पर अगर हम जाएंगे तो बहुत देर लग जाएगी, लेकिन एक बात बता देता हूं, बड़ी समझने के लिए बड़ी आसान बात है, लेकिन गौर करो तो यही अहले सुन्नत वल जमात है।
پیارے بزرگ اور دوستو، ہر نبی کے گھر بیٹے پیدا ہوئے ہیں، حضرت آدم کے گھر بیٹے پیدا ہوئے، حضرت نوح کے گھر بیٹے پیدا ہوئے، حضرت ابراہیم، حضرت اسماعیل، حضرت اسحاق، سب کے پاس بیٹے پیدا ہوئے. لیکن ذرا غور کرنے والی بات ہے، کسی نبی کا بیٹا بھی جنت کا سردار نہیں بنا، نہیں، کسی نبی کے بیٹے کو جنت کا سردار نہیں بنایا گیا، کسی نبی کے بیٹے کو، کسی نبی کے بھائی کو جنت کا سردار نہیں بنایا گیا. لیکن ذرا غور کیجئے، جنت میں سارے انبیاء کی امتیں ہوں گی. رسول پاک نے یہ تو نہیں فرمایا کہ میرے بیٹے میری امت کے جوانوں کے سردار ہیں، یوں نہیں فرمایا، بلکہ فرمایا جنتی جوانوں کے سردار ہیں. آدم علیہ السلام کی امت بھی ہوگی، ابراہیم علیہ السلام کی امت بھی ہوگی، عیسیٰ علیہ السلام کی امت بھی ہوگی، موسیٰ علیہ السلام کی امت ہی جنت میں ہوں گے. ان سارے جنتیوں کے سردار کا نام ابن مصطفیٰ ہے. پیارے بزرگ اور دوستو، ذرا غور کیجئے گا، ہم نے پوچھا مولا جنت آپ کی ہے، سرداری آپ دے رہے ہیں، اے اللہ یہ سرداری دینا تھا تو حضرت ابو البشر آدم علیہ السلام کے کسی بیٹے کو دینا چاہیے تھا، کیونکہ وہ انبیاء اکرام میں سب سے پہلے تشریف لائے. اے اللہ یہ سرداری دینا ہے تو حضرت ابراہیم کے کسی بیٹے کو دینا تھا، کیونکہ وہ ہمارے آقا کے جد اعلیٰ ہے، ان کی اولاد میں 70,000 نبیوں کو پیدا کیا گیا. لیکن مولا یہ سرداری کسی اور نبی کے گھر نہیں، بلکہ مصطفیٰ جان رحمت کے گھر جا رہی ہے. ان کے بیٹوں کو جنتی جوانوں کا اور ان کی بیٹی کو جنتی عورتوں کا سردار بنایا جا رہا ہے. مولا کیا بات ہے؟ تو رب نے کہا بیٹا تو سب کے پاس ہے، لیکن ان بیٹوں کا کیا کہنا نسبت مصطفیٰ سے ہو گئی ہے. نبی کے گھر مصطفیٰ جان رحمت سے نسبت پا کر پیدا ہوئے، اس لیے اللہ نے نبی کے بیٹوں کو جنت کی سرداری عطا فرمائی، نبی کی بیٹی کو جنتی عورتوں کی سرداری عطا فرمائی. پیارے بزرگ اور دوستو، قربان جائیں نبی پاک کی عظمت کے، اسی لیے پوری کائنات میں بیٹے سب کے گھر ہیں، بیٹیاں سب کے گھر ہیں، لیکن نبی کی بیٹی اور نبی کے نواسوں کا مقام کسی کے گھر بیٹا اور بیٹی نہیں لے جا سکتے. پیارے بزرگ اور دوستو، قربان جائیں، اللہ رب العزت نے ہمارے نبی کا مقام بہت ہی بلند و بالا فرمایا. اور اب ایک بات دیکھیں، قرآن کا مقام، ماہ رمضان المبارک تمام مہینوں کا سردار ہے، افضل المہ، افضل الشہر کہا گیا کہ یہ تمام مہینوں میں سب سے زیادہ فضیلت والا مہینہ ہے. پیارے بزرگ اور دوستو، ذرا غور کیجئے کہ رمضان المبارک شریف کو اتنی فضیلت کیوں ملی؟ فرمایا گیا اس لیے کہ رمضان میں قرآن نازل ہوا، رمضان میں قرآن نازل ہوا، اس لیے رمضان فضیلت والا ہو گیا. پھر پوچھا گیا بھائی قرآن کو اتنی فضیلت کی برکت یہ ہے کہ وہ جس مہینے میں نازل ہو جائے وہ مہینہ فضیلت والا. اور پھر پوچھا گیا کہ اللہ رب العزت نے اس ماہ مبارکہ کو جب اتنی فضیلت عطا فرمائی تو پھر اس مہینے کی فضیلت کا احساس کس بات سے کیا گیا؟ کہا کہ اس مہینے میں ایک مقدس رات رکھی گئی ہے جس کا نام لیلۃ القدر ہے، وہ رات اس مہینے میں ہے، اس لیے اللہ رب العزت نے اس مہینے کی فضیلت کا احساس بندوں کو عطا فرمایا. پیارے بزرگ اور دوستو، پھر پوچھا گیا کہ لیلۃ القدر شریف جو اللہ کے فضل سے اللہ نے رمضان المبارک میں اپنے بندوں کے لیے رکھی ہے، اس لیلۃ القدر کی عظمتوں کا عالم کیا ہے؟ لیلۃ القدر اتنی بڑی فضیلت والی کیسے ہو گئی کہ اللہ رب العزت خود ارشاد فرما رہا ہے لیلۃ القدر خیر من الف شہر، لیلۃ القدر ہزار مہینوں سے بھی زیادہ بہتر ہے. ہم نے لیلۃ القدر سے پوچھا اے لیلۃ القدر ذرا بتا تو صحیح، تجھے اتنا بڑا مقام کیسے مل گیا، اتنی بڑی عظمت کیسے مل گئی کہ تیری فضیلت خالق کائنات خود قرآن مجید میں بیان کر رہا ہے؟ لیلۃ القدر جواب دینے لگی اے سنو قدر کے پانے والوں، میں اس لیے اتنی بڑی فضیلت اور اہمیت کی حامل ہو گئی کیونکہ رمضان تو صرف رمضان تھا،
लेकिन रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निगाह अक्दस में, आपके फिक्र में उम्मत के गुनाहगारों का ख्याल था। आप माह रमजान मुबारक में सजदा करते हुए रात की तारीकी में अपने मौलाए रब्बे जुलजलाल से आवाज दे रहे थे, ए इलाहल आलमीन, मेरी उम्मत के लिए तू ऐसी रहमत फरमा, मेरी उम्मत पर ऐसा करम फरमा, मेरी उम्मत पर ऐसा खैर फरमा कि मेरे मौला मेरी उम्मत के गुनाह माफ कर दिए जाए, मेरी उम्मत के गुनाहगारों को बख्शिश का ऐलान हो जाए, मेरी उम्मत के गुनाहगारों को जन्नत का परवाना सुना दिया जाए। तहज्जुद का वक्त था, प्यारे मुस्तफा रमजान की रात में अल्लाह के दरबार दुआ कर रहे थे, मौला की रहमत जोश में आती है। रब ने फरमाया, मुस्तफा सजदे से सर उठाओ, लो इसी रमजान में हम 5 रातों में 1 रात अता करते हैं। आपका उम्मती जो जितना ही गुनाहगार क्यों ना हो, कितना ही खताकार क्यों ना हो, कितना ही सियाकार क्यों ना हो, उस 1 रात को पाले और हमसे तौबा कर ले, हमें अपने रब होने की कसम, उसके गुनाह समंदर के पानी के मुमासिल भी हो तो हम माफ करने के लिए तैयार। कुर्बान जाओ प्यारे दोस्तों, लैलतुल कदर भी गुनाहगारों को नसीब हुई है तो मुस्तफा के सदके से नसीब हुई है, रमजान मिला है तो सरकार के सदके से, कुरान मिली है तो सरकार के सदके से। अजी भाई जरा गौर करे, साहिब कुरान का मुकाम कितना बुलंद है। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब कुरान को नाजिल करना चाहा तो परवरदिगार आलम ने हजरत जिब्रील अमीन अलैहि सलातु वस्सलाम से कहा, जिब्रील हम अपने मुकद्दस कलाम को अपने बंदों के लिए नाजिल करना चाहते हैं, जरा देखो तो सही कौन सी ऐसी जगह है जहां हम अपने मुकद्दस कलाम को नाजिल कर सकते हैं। जिब्रील अमीन अलैहि सलातु वस्सलाम अल्लाह रब्बुल इज्जत के मुकद्दस कलाम में से सिर्फ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वाली आयत, पूरी 6666 आयतें नहीं, सिर्फ बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वाली आयत लेकर आका अलैहि सलातु वस्सलाम हजरत जिब्रील अलैहि सलाम दुनिया में तशरीफ लाए और उस आयत की कैफियत को समंदर पर रखने लगे तो समंदर का पानी सूखने लगा, क्योंकि वो कोई मामूली कलाम थोड़ी है, वो अल्लाह का कलाम है, खालिक कायनात का कलाम है। और बड़े ताज्जुब की बात है भाई, हम अभी उमरा से वापस हुए हैं, बड़ी जालिम कौम है, इसीलिए रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वो कौल बार बार याद आता है। हम बड़े खुशनसीब हैं कि हम लोग सिंध में पैदा हुए। रसूल आजम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, मुझे सिंध से इस्लाम की खुशबू आ रही है। ये सरकार का सदका है कि हम लोग हिंदुस्तानी हैं, यकीन जानिए आप। अल्लामा इकबाल एक तराना लिखे, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा। मैं बार बार सोचता था भाई, दुनिया में मक्का भी है, मदीना भी है, इतने मुकद्दस शहर है, इतना मुकद्दस मुल्क है, सऊदी अरब है, अल्लामा इकबाल ने हिंदुस्तान को सारे जहां में सबसे अच्छा क्यों कहा? दूसरे नंबर पर जिक्र करना चाहिए था, पहले नंबर पे सऊदी अरब का जिक्र होना चाहिए था, अरब वालों का जिक्र होना चाहिए था। लेकिन खुदा की कसम ये सवाल बार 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 गूंजता रहा, 10 साल हमारा जहन तड़पता रहा इसके जवाब पर, कोई आलिम ने भी जवाब नहीं दिया, कोई मौलाना ने जवाब नहीं दिया। जब हम 4 साल पहले हज की नीयत से हरमैन शरीफैन पहुंचे, दुआ कर रही है फलस्तीनों के वास्ते, पूरी दुनिया दुआ कर रही है, अरब में दुआ हो रही है, अजम में दुआ हो रही है, हरमैन में दुआ हो रही है, हर जगह दुआ हो रही है, हर नमाज में दुआ हो रही है, फिर भी अजाब नहीं टल रहा है, क्या बात है भाई? वो बेचारा इसराइल हाथ धो के पीछे पड़ा हुआ है, मारने पर मार रहा, छोड़ रहा ही नहीं। दुनिया की हर जंग शुरू हुई, हर जंग खत्म हो गई, मगर ये फलस्तीन इसराइल की जंग खत्म ही नहीं हो रही है, क्या बात है? ये भी बड़ा सताता था सवाल, हरमैन शरीफ मक्के शरीफ में मस्जिद हराम से मैं बाहर निकल रहा था तो एक शख्स ऐसे लेटा हुआ है, मोटा है, लेटा हुआ है, ये कंधे के बल भी लेटा, मोड़ने के बल तो सर नीचे नहीं लग रहा है, मोटा है, सर नहीं लग रहा नीचे, पिलर के पास ऐसे हाथ डाला और 5 कुरान शरीफ निकाला, निकाल के कंधे के नीचे रख लिया, तकिया बना के सर रख के सो गया।
मुझे बड़ा गुस्सा आया, बर्दाश्त ना हुआ, गला पकड़ के उठाया, उठा के पूछा अइना अंता, मिन अइना, तू कहां से आया, तू कौन है? तो अपना नाम बता के कह रहा है कि मैं फलस्तीन से आया, तो मेरा जवाब मिल गया, इसीलिए तुम पर खुदा का अज़ाब नाज़िल हो रहा है, तुम बेअदब हो, तुमने अल्लाह के मुकद्दस कलाम का अदब छोड़ दिया, इसलिए तुम तबाह ताराज हो रहे हो। तुमने अल्लाह रब्बुल इज्जत का मुकद्दस कलाम, जो उसकी जुबान अक़दस से नाजिल हुआ, उस कलाम की तुमने अदब करना, एहतराम करना, ताजीम करना छोड़ दिया, इसलिए अल्लाह का अजाब सुबह और शाम तुम्हारे ऊपर मुसल्लत कर दिया गया। मुअज्जज़ सामईन इकराम, आज हमारे मुआशरे में अगर कोई बेटी बगैर बुरखा निकल जाए बाहर, तो उसके लिए आयत की बात है, जिल्लत की बात है, उसके बाप की नाक कट जाती है मोहल्ले में कि उसकी बेटी, जवान बेटी बगैर बुरखा बाहर फिर रही है, बाप की नाक कट जाती है। काबे मुअज्जमा का तवाफ हो रहा है, एक खातून मुकम्मल टाइट जींस, टाइट टी शर्ट पहनकर तवाफ कर रही है। हम बिल्कुल उमरा में, एहराम की हालत में, उमरा की नियत किए हुए एहराम की हालत में, बिल्कुल सामने हमारे चल रही है, मैं पीछे रुकते जा रहा हूं, पीछे से लोग ढकलते जा रहे हैं। बाजू उसका मर्द आदमी था, उसके बाजू जाकर मैंने, क्योंकि जलाल है काबे का तवाफ, एक औरत टाइट जींस और टी शर्ट में कर रही है, नऊज़ बिल्ला, शिद्दत से गुस्सा आया। मैंने बाजू जाकर उसके शौहर से पूछा, तू कहां से आया, तू कौन है? कहने लगा कि मैं फलस्तीन से आया। कहा नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, खुदा के दरबार में कैसे कपड़े पहननी चाहिए, क्या आदाब नहीं है? जहां बेअदबी आ जाती है वहां अल्लाह का अज़ाब नाज़िल होता है, ये बात याद रखे। और अपनी खिस्मत पे कुर्बान जाइए, अहले सुन्नत वल जमात, फातिहा सलाम वगैरह वगैरह वाली जमात का नाम नहीं, अहले सुन्नत वल जमात अदब करने वाली जमात का नाम है, ताजीम करने वाली जमात का नाम अहले सुन्नत वल जमात है, एहतराम करने वाली जमात का नाम अहले सुन्नत वल जमात है। खुदाए रब्बे जुल जलाल की कसम, अल्लाह ने हमको इतना बड़ा मर्तबा और मुकाम अता फरमा दिया, इसीलिए 1400 साल से जमातें आई और मिट गई, अहले सुन्नत ना मिटी है ना क़यामत तक मिटेगी, क्योंकि ये अदब वालों की जमात है, एहतराम वालों की जमात है, ताजीम वालों की जमात है, इसके अंदर किसी किस्म की कोई बेअदबी हमारे पास नहीं है। प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, अलगर्स कुरान अल्लाह का कलाम है, जरा गौर कीजिए अल्लाह रब्बुल इज्जत के मुकद्दस कलाम की अजमत और उसकी फजीलत। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान शरीफ को नाजिल करने के लिए हजरत जिब्रील अमीन से कहा कि इसे समंदर पर ले जाओ, देखो कि इसमें अंदर कुव्वत है। सिर्फ बिस्मिल्लाह रहमान रहीम लाया गया तो समंदर सूख गया, जमीन पर उतारना चाहा तो जमीन में जलजले आने लगे, झाड़ों पर उतारना चाहा तो झाड़ पूरे शक होने लगे, चीरे जाने लगे, जब पत्थरों पर उतारना चाहा तो पत्थर फटने लगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान शरीफ में इसका जिक्र फरमाया, लौ अंज़लना हाज़ल कुरान अला जबलिन लरायतहु ख़ाशियां मुतसद्दियां मिन ख़शियतिल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इरशाद फरमाया, जब हमने इस मुकद्दस कुरान को पत्थरों पर उतारना चाहा तो अल्लाह का कलाम होने की खशियत से पत्थर रेजा रेजा होने लगे, बर्दाश्त ना कर सके। अल्लाह के कलाम को पत्थर के अंदर इतनी हिम्मत नहीं कि वो बर्दाश्त कर सके। अरे दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा बर्दाश्त का मादा रखने वाली चीज का नाम पत्थर है, लोहा भी आग से गल जाता है लेकिन पत्थर की बात ही कुछ और है। जमीन से ज्यादा कुव्वत पत्थर में, पानी से ज्यादा कुव्वत पत्थर में, बर्दाश्त का मादा ज्यादा पत्थर के अंदर है। मौला कह रहा है जिसके अंदर सबसे ज्यादा बर्दाश्त का मादा है वो पत्थर अल्लाह के कलाम की खासियत को बर्दाश्त नहीं कर सकता। तो फिर आप जरा गौर कीजिए, अल्लाह ये बात क्यों बताना चाह रहा है कि पत्थर में कुव्वत नहीं है? इसलिए बताना चाह रहा है कि बंदो, ये अल्लाह का कलाम है, इसका मुकाम, इसकी कैफियत, इसकी तजल्लियात इतनी बुलंदो बाला है कि पत्थर में भी वो ताब और हिम्मत नहीं कि इसको बर्दाश्त कर सके।
हजरत जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम बारगाह यज़दी में जाकर अर्ज करने लगे, मौला किसी में भी वो ताब और हिम्मत नहीं कि तेरे कलाम की कैफियत को बर्दाश्त कर सके। रब्बे करीम ने फरमाया, जिब्रील तूने सारी कायनात तो देख ली है लेकिन उस जात को तूने नहीं देखा है जिसके सदक़े में हमने कायनात को बनाया है। कहा मौला वो कौन? कहा हमारे हबीब मुहम्मदुर रसूलुल्लाह को तो देख ले। कुर्बान जाए प्यारे दोस्तों, आखाए नामदार मदनी ताजदार अली सलात व सलाम गारे हीरा में बैठे हुए हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत जिब्रील अमीन अलैहि सलाम से कहा, जिब्रील जाओ हमारे नबी पर हमारे मुकद्दस कलाम को नाजिल करो। कहा मौला तेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कलाम को नाजिल किया जाए? कहा हां। तो वही बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वाली आयत लेकर आ रहे, तो कहा जिब्रील ये कोई आजमाने के लिए इस थर्मामीटर की अब जरूरत नहीं है, अब मुकद्दस कलाम कुरान शरीफ ही ले जाओ। जब आ रहे थे तो हजरत जिब्रील क्या देखते हैं, अल्लाह ने 5 आयतें दी और देकर कहा यह नबी के सीने पर उतार दो। हजरत जिब्रील अमीन अलैहि सलात व सलाम तशरीफ लाए, हजरत जिब्रील अलैहि सलात व सलाम ने सीने अक्दस पर 5 आयतें नाजिल की। हजरत जिब्रील बाजू खड़े होकर देखते हैं क्या इन आयात की तजल्लियात की वजह से, इन कैफियात की वजह से देखते हैं वहां पत्थर में लर्जा था, वहां झाड़ों में चीरे जाने वाली कैफियत थी, जमीन के अंदर जलजले थे, इस जाते अक्दस पर क्या होगा? तो जिब्रील लिखते हैं जाते अक्दस को कुछ नहीं हुआ, सिर्फ पसीने की गर्मी महसूस हुई, बुखार की शिद्दत महसूस हुई, सारा कलाम सीने मुस्तफा ने बर्दाश्त कर लिया। तो हजरत जिब्रील ने पूछा, या रसूल अल्लाह ना जमीन में वो ताब है ना पत्थर में वो कमाल है जो सीने मुस्तफा में नजर आ रहा है। तो जिब्रील अमीन से मुस्तफा ने कहा, जिब्रील ये किसी और का सीना नहीं, ये नूरे खुदा से बना हुआ सीना, जहां से कलाम निकला उसी पर आके उतर गया, तो क्या कमाल की बात है, इसीलिए बर्दाश्त कर रहा। ये सीना नूरे खुदा से बना हुआ है, उस सीने की बरकत से ये मुकद्दस कलाम आपको और हमको नसीब हुआ है, उसी कलाम की नुजूल की वजह से ये रमजान इतना फजीलतों वाला बन गया। रमजान की फजीलत कुरान पर डिपेंड है और कुरान का नुजूल सीने मुस्तफा पर डिपेंड है। असले कुरान असले रमजान जाते मुस्तफा है। कुर्बान जाइए प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, अगर नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से हम अपने निस्बत और ताल्लुक को, रिश्ते गुलामी को अगर कमजोर कर लें, तो फिर ये बात मानना पड़ेगा कि हमारा रिश्ता रमजान से भी कमजोर हो गया, कुरान से भी कमजोर हो गया और सारी कायनात की हर शय से हमारा रिश्ता कमजोर हो गया। आप पूछे क्यों? क्योंकि असले कायनात जाते मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इस कायनात की मरकजियत अल्लाह ने प्यारे नबी अलैहिस्सलाम की जाते करीमा को बना दिया। आप जरा गौर कीजिए, रमजान है, सारे मुसलमान नमाज पढ़ रहे हैं, सारे मुसलमान नमाज की कसरत कर रहे हैं। प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, नमाज आज हर मुसलमान के लिए उसकी इज्जत का सबब बनी हुई है, उसकी नजात का सबब बनी हुई है, उसकी मगफिरत का सामान बनी हुई है। लेकिन जरा कभी हमने गौर भी किया कि भैया रमजान ये नमाज क्या चीज है, ये नमाज आई कैसे, ये नमाज मिली कैसे, ये नमाज दी किसने, ये नमाज लाई किसने, ये नमाज पढ़ी किसने? प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों, नमाज अल्लाह की इबादत है, सबसे बेहतरीन इबादत है। लेकिन जरा गौर कीजिए, अल्लाह रब्बुल इज्जत ने जब हमको नमाज देना चाहा तो किसी इंसान से यूं नहीं कहा कि तुम नमाज पढ़ना शुरू कर दो, या अल्लाह ने यूं नहीं कहा कि ए मुसलमानों इधर आओ, काबे के सामने जमा हो जाओ, खड़े रहो, ये खियाम है, झुको, ये रुकू है, सर नीचे जमीन पे टेक दो, ये सजदा है। ऐसे अल्लाह ने किसी से नहीं कहा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हजरत अबू बकर और हजरत उमर जैसे जलील कदर साहबा को बुलाकर भी नहीं कहा, ए अबू बकर उमर उस्मान वाली ये लो ये नमाज है, तुम चारों मिलकर 4 रकत पढ़ के दुनिया को तरीका बता दो, ऐसे रब ने नहीं कहा। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुरान शरीफ में कहा वाकिमुस्सला, नमाज को कायम करो,
लेकिन नमाज का तरीका कुरान में कहीं पर भी नहीं है, नमाज के नाम कुरान में नहीं है, नमाज का वक्त कुरान के अंदर नहीं है, नमाज का तरीका कुरान के अंदर नहीं है। फिर हमने पूछा, ए अल्लाह, नमाज हम तेरी इबादत जरूर कर रहे हैं परवरदिगार, ये तेरी बेहतरीन इबादत है, लेकिन मौला तू हमसे नमाज पढ़वाना चाहता था ताकि हम तुझे सजदा करें, तुझे रुकू करें, तेरे लिए क़याम करें, लेकिन ए इलाहल आलमीन ये नमाज वाला हुक्म तू हम में से किसी एक बंदे को दे सकता था, लेकिन मौला तूने हमको ये नमाज वाला हुक्म बराए रास्त नहीं दिया, बल्कि दूल्हा बनाकर प्यारे मुस्तफा को अपने पास बुलाया, बुलाकर उनके तफक्कुर रात का एहसास रखते हुए जब वापिस हो रहे थे तो तोहफे के तौर पर अल्लाह ने कहा, हबीब अपनी उम्मत की इतनी फिक्र मत कीजिए, ये ले जाइए ये तोहफा उम्मत को दे दीजिए, जो इस पे अमल करेगा हम उसकी भी मेराज करा देंगे। हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलाम तशरीफ ला रहे तो अल्लाह ने हुजूर को तोहफे मेराज नमाज अता फरमाई। प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों जरा गौर कीजिए, ए अल्लाह नमाज हमें पढ़ाना है, तोहफा उनके जरिए से भेजा जा रहा है, तो रब्बे करीम बताना चाहते हैं इसलिए कि ए बंदो मैं बतलाना तुम्हें ये चाहता हूं, सबक ये देना चाहता हूं, ये सिखाना चाहता हूं कि तुम नमाज तो पढ़ रहे हो लेकिन ये तुम्हारे पास मुस्तफा के सदक़े से आ रही है, नबी के तुफैल से आ रही है, अगर ये नबी नहीं तो फिर ये तुम्हारे पास नमाज भी नहीं, अगर नबी की मोहब्बत नबी की हक्कानियत तुम्हारे दिलों में जागुजी नहीं है तो फिर नमाज वाली अहमियत और फजीलत से भी तुम्हें सरफराजियां नहीं है। नमाज अगर कोई ले ले और नबी की मोहब्बत और अकीदत को ना ले तो ये बड़ी बदबख्ती और उसकी बदनसीबी वाली बात है, क्योंकि प्यारे दोस्तों नमाज भी नबी के सदक़े में मिली है। अब जरा गौर कीजिए, कुरान आज हमारे लिए निशानी इम्तियाज है, हमारे लिए नजात का सामान और हिदायत का सबब है, मगर प्यारे बुजुर्ग और दोस्तों इस कुरान की अजमत के सदक़े जाएं, आकाए नामदार मदनी ताजदार रहमतुल आलमीन सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान की तिलावत से हमें क्या अजर मिलता है, तो आकाए नामदार अलैहि सलातु वसलाम फरमाते हैं जो कुरान की तिलावत दिल लगा कर करता है उसे अल्लाह का दीदार नसीब हो जाता है। हाफिज़े कुरान को बरोज़े महशर अल्लाह का दीदार कराया जाएगा, जन्नत में हाफिज़े कुरान को अल्लाह का दीदार होगा, और फरमाते हैं कि जन्नतियों को जन्नत में दाखिल करने के बाद जो कलाम सबसे पहले सुनाया जाएगा वो कुरान मजीद सूरे रहमान सुनाया जाएगा, ये कुरान का मुकाम है। इसलिए मेरे प्यारे भाइयों हम कुरान और साहिब कुरान दोनों से अपने रिश्ते को मजबूत रखें तो हमारी जिंदगी कामयाब है, हमारी जिंदगी कामरान है, हम अल्लाह के सच्चे बंदे रसूलुल्लाह के अच्छे गुलाम बनकर इस दुनिया से जा सकते हैं। तब शर्त बस इतनी है कि हमारा रिश्ता कुरान के साथ भी अच्छा हो और साहिब कुरान के साथ भी अच्छा हो, कुरान की तिलावत हम अपनी जिंदगी का मकसद बना लें और साहिब कुरान से अकीदत अपना ईमान बना लें तो फिर इंशाअल्लाह अज़ीज़ जिंदगी कामयाब होगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से दुआ करते हैं, लेकिन उससे पहले एक जरूरी ऐलान समाप्त फरमा लें। आपके इस भाई का स्कूल बाजू में है, इस्लामिक मॉडल स्कूल, IAF इस्लामिक मॉडल स्कूल, जिसमें जुमेरात को सुबह 7 बजे से माओं और बहनों के लिए एक रोज़ा समात कुरान का अहतमाम किया गया है। सुबह 7 बजे से हमारी इस्लामी माओं और बहनों के लिए आप सबसे ख्वाहिश की जाती है, IAF इस्लामिक मॉडल स्कूल पर आप अपनी माओं और बहनों को बरोज़ जुमेरात सुबह ठीक 7 बजे ले आकर छोड़ दें, एक कुरान मजीद की मुकम्मल तिलावत IAF इस्लामिक मॉडल स्कूल के तलबा और हमारा मदरसा जो हकीम पे टोली चौकी में वहां की तालिबात इंशाअल्लाह तिलावत करने की सआदत हासिल करेंगे। आप तमाम भाइयों से
ख्वाहिश है कि अपनी माओं और बहनों को बरोज जुमेरात एक रोजा समात कुरान में इंशाल्लाह जरूर भेजें। दोपहर में इंशाल्लाह ताला कुरान मजीद की मुकम्मल तिलावत इख्तिताम को पहुंचेगी, फिर उसके बाद आप वापस उन्हें ले जा सकते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि परवरदिगार आलम हम सबको नेक तौफीक और हिदायत नसीब फरमाए, हमारे गुनाहों को माफ़ फरमाए, हमें दोनों जहाँ की सआदतों बरकतों नेमतों से मालामाल फरमाए। ऐ अल्लाह हमने जो कुछ भी बातें सीखी है सुनी है समझी है इस पर हमें कायम रहने की तौफीक अता फरमा, हमारे ईमान और अमल को मजबूत फरमा दे, हमारा रिश्ता कुरान और साहिब कुरान से मजबूत फरमा दे। वमा अलैना इल्लल बलाग बिरहमतिका या अरहमर राहिमीन।